एल्कोव सिर्फ गाढ़े म्यूकस को पतला करने में मदद करता है, जिससे खांसी से छुटकारा पाना आसान हो जाता है। इससे हवा अंदर लेना और बाहर निकलना आसान हो जाता है। यह आपकी छाती में जकड़न, सांस फूलना, घरघराहट और खांसी जैसे लक्षणों से राहत देगा और आपको अपने रोजमर्रा के कामों को आसानी से करने में मदद करेगा। ये दवा सुरक्षित और प्रभावी है। आमतौर पर यह कुछ मिनटों के भीतर काम करना शुरू करता है और इसका असर कई घंटों तक रहता है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार एल्कोव सिर्फ लें। जब तक आपका डॉक्टर न कहे, तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें। ये दवा लेने से आप लक्षणों की चिंता किए बिना बेफिक्र होकर अपनी जिंदगी जी सकते हैं।